ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. حاضرین مجلس، اسلامی بھائیوں، بزرگوں اور ساتھیوں، رمضان المبارک کے بعد جعفر اسلامک سینٹر کا یہ پہلا پروگرام ہے جس میں میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اللہ رب العالمین سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی آپ سب کو، ہم سب کو تاحیات سلامت رکھے اور اپنے دین پر قائم اور دائم رکھے، ایمان کے ساتھ، نیک عمل کے ساتھ دنیا سے اٹھائے، آمین یا رب العالمین. آج کے اس مختصر سے درس میں میں یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ رمضان مبارک کے بعد ہمیں کیسا رہنا چاہیے. یہ بات ہر ایک جانتا اور سمجھتا ہے کہ رمضان مبارک کے اندر ہر آدمی نے اللہ کی توفیق اور اس کی مدد سے ہر ممکن طریقے سے نیکیاں اکٹھا کرنے کی کوشش کی، اللہ کی عبادت کرنے کی کوشش کی اور اپنے گناہوں سے نجات اور چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے پوری محنت کی ہر اس شخص نے جسے رب کی توفیق ملی. انسان ہونے کی وجہ سے کوتاہی، لاپرواہی، سستی ضروری ہے. ہم اللہ رب العالمین سے یہی دعا کریں گے کہ مولا، تو نے جو عبادتیں ادا کرنے کی توفیق بخشی ہے تو انہیں قبول فرما لے اور انہی کی بدولت ہمیں جہنم کی آگ سے، قبر کے عذاب سے نجات اور چھٹکارا دے دے. اور جو کوتاہیاں یا سستیاں یا لاپرواہیاں ہوئی ہیں، رب العالمین تو غفور رحیم ہے، تو انہیں ان پر پردہ ڈال دے اور انہیں معاف فرما دے، آمین. رمضان کے بعد کیسے ہونا چاہیے؟ ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ ترقی کرے، آگے بڑھے، اور خاص طور پر وہ مومن اور مسلمان، اللہ کا بندہ جو پورے ایک مہینہ ترقی کے راستے پر ہوتا ہے اور عبادتیں کرنے کی اسے عادت پڑ جاتی ہے، وہ اور ہی محنت اور جفاکشی کرتا ہے. میرے بھائیوں اور ساتھیوں، دنیا کے معاملے میں ہم میں سے اکثر و بیشتر جب کوئی من پسند چیز دیکھتے ہیں تو یہ چاہت اور تمنا کرتے ہیں، کاش کہ میرے پاس بھی یہ چیز ہوتی. کوئی بھی چیز، مثال کے طور پر ہم راستے میں جا رہے ہیں، کوئی خوبصورت گھر نظر آیا تو ہماری تمنا یہ اور چاہت یہ ہوتی ہے کہ کاش کہ ایسا گھر میرے پاس بھی ہوتا. اور اگر اللہ نے ہمیں دولت میسر فرمائی تو ہم بھی ایسا ہی گھر بنائیں گے. کوئی اچھی گاڑی پر جا رہا ہوتا ہے، ہم دیکھتے ہیں تو دل میں یہ آرزو اور تمنا پیدا ہوتی ہے کہ اگر ہمارے پاس بھی اچھی گاڑی ہوتی تو زندگی سے کیا لطف اٹھاتے. یہ اکثر و بیشتر کی
फितरत और चाहत और तमन्ना हुआ करती है। लेकिन अल्लाह का मोमिन बंदा, अल्लाह ताला से डरने वाला बंदा, अल्लाह की जन्नत की ख्वाहिश करने वाला बंदा, जन्नत चाहने वाला बंदा, दुनिया के अंदर भी हर तरह की इज्जत और बुलंदी और तरक्की चाहता है और उन लोगों पर उसकी निगाह रहती है जो दीन के मामले में पेश पेश रहते हैं, जो अल्लाह की इबादत में आगे रहते हैं, जो दीन की खिदमत में हमा वक्त हर वक्त लगे रहते हैं। मेरे भाइयों और साथियों, हमने पूरा एक महीना, रमजान का पूरा एक महीना एक नहायत खुशगवार खुशबुओं से भरे हुए माहौल में जिंदगी गुजारा है। लेकिन हमने रमजान मुबारक से क्या सीखा, क्या समझा, इसे हमें हमेशा याद रखना है। रमजानुल मुबारक ने और रमजान मुबारक के दीनी माहौल ने या रमजान के रब के एहतराम करने वाले दीनी लोगों ने ईमान की हालत में, तकवा की हालत में जिंदगी गुजारने की कोशिश की है। रमजान मुबारक ने हमें जहां बहुत सारी चीजों की तालीम दी है, उन्हीं चीजों में से एक अहम चीज रमजान ने हमें प्रैक्टिस करवाया है, हमें समझाया है, हमें पढ़ाया है कि अल्लाह के हराम की हुई चीजों से हम रुकें। बहुत सारी चीजें हमने रमजान मुबारक से सीखी, लेकिन सबसे अहम चीज जो रमजान ने हमें पढ़ाया और सिखाया और बताया या हमने महसूस किया है इंफिरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी, कि हम अल्लाह ताला की रोकी हुई चीजों से रुकें, अल्लाह के हराम चीजों से हम बचें। बात सच है कि नहीं? आम दिनों में खाना हमारे लिए हलाल था, पीना हमारे लिए हलाल था, लेकिन रमजान में रोजे की हालत में खाना हमारे लिए हराम हो गया था, पीना हमारे लिए हराम हो गया था, और इस उस लंबे दिन में गर्मी की हालत में भी हमने अल्लाह के हराम चीजों से बचने की कोशिश की और बचे, और एक दो दिन नहीं बल्कि पूरे एक महीना, पूरे एक महीना, रमजान का दिन हो या रमजान की रातें हो, रोजे की हकीकत समझने वाले अल्लाह के बंदों ने पूरे एक महीना लगातार कंटिन्यू हमेशा हमेशा अल्लाह की हराम की हुई चीजों से बचे और अल्लाह की रोकी हुई चीजों से रुके। वो हमारी प्रैक्टिस हो गई, दिल में ये बात रच बस गई कि रब को अगर राजी करना है तो रब की हराम की हुई चीजों से हमें बचना पड़ेगा। लेकिन रमजान के बाद, ईद मनाने के बाद, अगर रमजान से पहले जो हमारी हालत थी या कुछ लोगों की हालत थी, अगर वही हालत, वही आदत, अल्लाह की मासियत, अल्लाह की नाफरमानी, अल्लाह की हराम चीजों का इर्तिकाब और हराम चीजों का करना दोबारा लौट आए, तो मेरे भाइयों और साथियों, हमें याद रखना चाहिए कि हम अल्लाह के वफादार नहीं हैं। रमजान मुबारक के बाद, रमजान के पूरे एक महीना रोजा रखने वाले बंदों की हालत और अच्छी हो जानी चाहिए और बेहतर हो जानी चाहिए, हर हैसियत से, अखलाकी हैसियत से, दीनी हैसियत से,
इंफरादी और इज्तिमाई हैसियत से सारी चीजें और बेहतर हो जानी चाहिए, क्योंकि हमने ये समझ के रोजा रखा था कि रोजे का मकसद है कि बंदे के दिल में रब्बे जुल जलाल का खौफ और रब्बे जुल जलाल का डर पैदा हो जाए। और अगर कोई बंदा अल्लाह की हराम की हुई चीजों से, अल्लाह की रोकी हुई चीजों से, अल्लाह ताला की मना की हुई चीजों से नहीं बचता है, तो अल्लाह ताला ने उसे धमकी दी है, अल्लाह ताला ने उसे अल्टीमेटम दिया है, धमकी दिया है। चुनाचे अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह नूर की आयत नंबर 63 के अंदर, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ। जो लोग अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हैं, जो अल्लाह ताला के हुक्मों को नहीं मानते हैं और हराम काम करना, हराम पेशा अख्तियार करना, गलत काम करना, ये रब के हुक्म की मुखालफत है। क्योंकि हम सब के मेहरबान रब ने हमें हुक्म दिया है कि हम रब की मुखालफत ना करें, रब के हुक्मों की मुखालफत ना करें। अगर हम रब के हुक्म की मुखालफत करेंगे तो अल्लाह ताला हमसे निमटने पर कादिर है। فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, वो लोग आगाह हो जाए, होशियार हो जाए, जो अपने रब के हुक्म की मुखालफत करते हैं, अपने रब के हुक्म से टकराते हैं। अगर रब के हुक्म की मुखालफत करेंगे अंतुसीबहुम फितना, तो फितने से दो चार हो जाएंगे। जो भी आदमी जितना रब के हुक्मों की मुखालफत करेगा उतना ही वो फितने से दो चार होगा, चाहे माल में फितना आ जाए, या औलाद में फितना आ जाए, या जायदाद में फितना आ जाए, या उसके समाज और घर में फितना आ जाए, आजमाइश में पड़ जाएगा वो बंदा। आज लोग क्या कहते हैं, हमेशा ये रोना रोते हैं कि इतनी मेहनत करता हूं, इतनी मेहनत करता हूं, लेकिन गरीबी दूर नहीं होती। इतने तादाद में मुसलमान पूरी दुनिया के अंदर पाए जाते हैं, इसके बावजूद सूर्या और मिस्र का फितना खत्म नहीं कर पाते, इतने मालदार मालदार लोग पाए जाते हैं। लोग कहते कि नहीं कहते, सब लोग ये बात कहते हैं कि माल इस्लाम मुसलमानों का मुल्क भी मालदार है, मुसलमान ज्यादा तादाद में भी है पहले से, इसके बावजूद हर जगह मुसलमान कहीं बीमारी से दो चार है, कहीं औलाद के फितने से परेशान है, कहीं पड़ोसी के फितने से परेशान है, कहीं दुश्मनान इस्लाम के फितने से परेशान है। मेरे भाइयों साथियों, जब किसी पर कभी तबसरा कीजिए, सामने आईना रख लिया कीजिए। आखिर इन फितनों से, और हर आदमी जितना वो रब के हुक्मों की मुखालफत करता है, रब के हुक्म के मुखालफत के हिसाब से वो फितने से दो चार है, कोई इजहार करता है अपने परेशानी का और कोई इजहार नहीं करता है। उसकी वजह यह है कि जब भी बंदा रब के हुक्मों की मुखालफत करेगा, रब की रोकी हुई चीजों से रुकेगा नहीं, रब की हराम की हुई चीजों से बचेगा नहीं, तो उसे फितने से दो चार होना पड़ेगा। ये दुनिया के अंदर रब के हुक्मों की मुखालफत का असर और नतीजा दुनिया के अंदर फितनों से दो चार होना, और आखिरत के अंदर अगर रब के हुक्म की मुखालफत की वजह से दुनियावी फितने से वो महफूज रह गया, तो आखिरत में उसे दर्दनाक अजाब पहुंचेगा। बहुत सारे लोग मुख्तलिफ अंदाज के रब के हुक्मों की नाफरमानी करते हैं, रब के हुक्मों को नहीं मानते और अल्लाह ताला उन्हें ढील देता है, हम ढील दे रहे हैं और हमारी पकड़ बड़ी सख्त है।
ढेर देता है, माल देता, औलाद देता, इज्जत देता, सकवत देता, हुकूमत देता, बहुत कुछ नेमतों से नवाजता रहता है। लेकिन वो ये ना समझे कि रब के हुक्म के मुखालफत के बावजूद हम खुश व खुर्रम हैं, उसी हम अजाब अलीम, कयामत के दिन उन्हें दर्दनाक अजाब पहुंचेगा। तो मेरे भाइयों और साथियों, अल्लाह के वास्ते जिस तरह हम रमजान मुबारक के अंदर चाहे रोजे की हालत में रहे हो या रमजान की रातों में हमने जिंदगी गुजारी हो, जिस तरह हम रमजान के अंदर रब के हुक्मों की मुखालफत से बचते थे, हमें हमेशा हमेशा बचना चाहिए। रमजान ने हमें यही पढ़ाया है, रमजान ने हमें यही सिखाया, रमजान ने हमारे जहनों दिमाग में इसी चीज को रचने और बसाने की कोशिश की है मेरे भाइयों साथी। और याद रखे इन्ना बख्शा रब्बिका लशदीद, यह आयत हमेशा याद रखे मेरे भाइयों, सूरह बुरूज की आयत नंबर 12। इन्ना बख्शा रब्बिका लशदीद, अल्लाह की गिरफ्त, अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त, अल्लाह की पकड़ से कोई भाग नहीं सकता। अल्लाह जब किसी को पकड़ने पर, अजाब देने पर, आजमाने पर, फितने से दोचार करने पर उतरता है तो एक बार दीगरे वो इम्तिहानात में और आजमाइशों में और फितनों में पड़ता चला जाता है। अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त, अल्लाह की पकड़ से कोई भाग नहीं सकता। अल्लाह ताला ने फरमाया है वकदालिका अखदु रब्बिका इदा अखदल कुरा वही अजालिमतुन इल्ला अखदहु अलीमुन शदीद। रमजान मुबारक ने जहां हमें यह सिखाया है कि हम रब के हुक्म की मुखालफत ना करें, वही रमजान ने हमें सिखाया है कि हम किसी पर जुल्म ना करें, किसी पर हम जुल्म ना करें, किसी तरह का भी जुल्म। इसीलिए देखिए, आप जानते हैं कि हदीस में आता है रमजान मुबारक के अंदर के बाद में कि अगर कोई आदमी रोजे की हालत में है और उससे कोई मारपीट करता है, गाली गलौज करता है, झगड़ा लड़ाई करता है तो उससे बदला ना ले, बल्कि क्या कह दे, इन्नी साइम, हमें रोजे से सबर सिखाया है। जब बंदा सबर से आगे बढ़ता है तो उससे जुल्म होने का ज्यादा इम्कान होता है। रमजान ने सब्र सिखाया है, हर तरह की मुश्किलात पर सब्र करना सिखाया है और जुल्म से रोका है। इसीलिए रोजे की हालत में अगर कोई आदमी झगड़ा लड़ाई करे, तू तू मैं करे तो उससे क्या याद दिला दे, मैं रोजे से, यानी मैं ये काम करने वाला नहीं। जुल्म से बचना सिखाया है रमजान ने मेरे भाइयों साथ। अल्लाह ताला ने फरमाया है जब अल्लाह ताला किसी बस्ती को पकड़ता है इस हाल में कि वो बस्ती वाले जालिम हो, यानी अल्लाह ताला जब किसी बस्ती जालिम बस्ती को पकड़ता है, अजाब से दोचार करता है, तो ये अल्लाह का बड़ा दर्दनाक अजाब होता है। आप पुरानी कौमों को भी देख लीजिए, अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला बहुत ही गैरत वाला है। गैरत तो समझते हैं आप लोग ना, अल्लाह ताला बड़ा बागैरत है, बेगैरत नहीं है, बहुत गैरत वाला है। और जब कोई बंदा अल्लाह ताला की हराम की हुई चीजों का इर्तिकाब करता है तो गोया वो अल्लाह की गैरत के पर्दे को चाक करता है, अल्लाह की गैरत के पर्दे को चाक करता है। लिहाजा मेरे भाई और साथियों, जिस तरह रमजान मुबारक के अंदर चाहे वक्ती हराम की हुई चीजों से या हमेशा हमेशा के लिए हराम और रोकी हुई चीजों से हम रुकते और बचते थे, ऐसे रमजान मुबारक के बाद भी हमें क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए भाई, बचना जरूरी। अगर रमजान मुबारक के बाद हमारे अमली जिंदगी में, हमारी अखलाकी जिंदगी में, हमारी मुआमलती जिंदगी में फर्क नहीं आया तो इसका मतलब यह निकला कि रमजान में भूख प्यास और थकावट के अलावा हमें कुछ भी नहीं मिला, हमें
कुछ भी नहीं मिला, उसकी निशानियों समझिए कि अगर आपने घर बनाया और घर मजबूत रहा, सदियों चलता रहा, तो आप समझिए कि आपके इंजीनियर होशियार, घर बनाने वाला इंजीनियर क्या था, होशियार था, मटेरियल आपने ओरिजिनल लगाया था, इसलिए घर देता बाकी रहा। लेकिन घर बनाने के एक महीना बाद, 10 रोज बाद ढा जाए, गिर जाए, तो क्या समझेंगे आप लोग कि हमने मटेरियल या तो गलत लगाया या तो इंजीनियर खराब था, हमारी सारी मेहनत अकार हो गई। मेरे भाई सवाल आता है कि आखिर रमजान के बाद हमारी हालतें क्यों बदल जाती हैं? नमाज से हमारी लापरवाही शुरू हो जाती है, सारे गुनाहों के दरवाजे हम खोल लेते हैं, क्यों? क्या रमजान के एहतराम में हमने रोजा रखा है? रमजान के रब के एहतराम में हमने रोजा रखा, उसके हुक्म की बर्बादारी करते हुए हमने रोजा। लिहाजा मेरे भाइयों साथियों, अगर कोई शख्स रमजान मुबारक के बाद वही पुरानी गलतियां, वही पुरानी खताएं, वही पुराने गुनाह के काम जो रमजान से पहले करता था, वक्ती तौर पर कुछ दिन के लिए रुका हुआ था, तो मेरे भाइयों वो अल्लाह का मोमिन बंदा नहीं है, वो अल्लाह ताला से डरने वाला बंदा नहीं है, उसने रमजान मुबारक से कोई फायदा नहीं उठाया। दूसरी बात जो अर्ज करनी है, अल्लाह के रसूल अकरम ने फरमाया है, मन साम रमजान तुम अतबाहु सित्तम मिन शव्वाल काना कसियाम दहर कुल्ली। मेरे भाइयों इस पर कोई शक नहीं कि रमजान मुबारक का रोजा फर्ज और वाजिब था, वो इस्लाम का एक रुकन था, लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ रोजे ऐसे उतारे हैं कि उनकी अदायगी के बाद बहुत बड़ा अजर और सवाब मिलता है। और आप लोग जानते हैं, याद दहाने के तौर पर मैं कह रहा हूं, पूरे एक साल अगर कोई बंदा पूरा साल रोजा रखे तो उसे कितना अजर और सवाब मिलेगा हम जानते हैं, वो नेक काम है करे। लेकिन पूरे एक साल रोजा रखना भी कंटिन्यू बिना किसी शरई वजह के जायज भी नहीं है और हमसे मुमकिन भी नहीं है। असगर साहब ऐसा रोजा रख लेंगे क्यों? क्या अल्लाह का एहसान है मेरे भाइयों कि अल्लाह ताला ने सिर्फ एक महीने का रोजा फर्ज किया। अल्लाह खुद मुख्तार है, लेकिन अल्लाह मेहरबान है, अल्लाह आसानियों को उतारा है, सख्तियों को नहीं उतारा है। हम अपने ऊपर सख्ती कर लेते हैं, लेकिन रोजा अल्लाह को पसंदीदा इबादत है, रोजा ये अल्लाह को बड़ा पसंद इबादत है, इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा है अस्सौमुली व अना अज्जी, सौम मेरे लिए है, रोजा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक कि जिस शख्स ने रमजान मुबारक के पूरे रोजे रखे और फिर रमजान के बाद जो महीना आता है शव्वाल का महीना, उसमें 6 रोजे रखे तो उसे पूरे एक साल रोजों का सवाब मिलेगा। गोया उसने कंटिन्यू एक साल रोजा रखा, बहुत बड़ा अजर सवाब है शौकत की नहीं, बहुत बड़ा अजर सवाब है। और शव्वाल के ये रोजे फर्ज और वाजिब नहीं है, नफल है, फर्ज और वाजिब नहीं है, नफल है। रियाल कमाने के लिए हम लोग और ड्यूटी करते हैं, अजर इजाफी है, करते कि नहीं, ओवर टाइम है कि नहीं, ज्यादा पैसा कमाने के लिए रात भर तो सिलते काटते हैं, है कि नहीं, है ओवर टाइम करते कि नहीं करते, वो भी जायज है, हराम नहीं है। अगर आदमी अपने जिस्म पर जुल्म नहीं करता तो ओवर टाइम करना हराम और नाजायज नहीं है। लेकिन मेरे भाइयों साथियों, जब दीन में नफली इबादत की बात आती है जिसका कई गुना अजर और सवाब मिलता है, कई गुना अजर और सवाब मिलता है, तो हम ये लूली लंगड़ी बहाना बना लेते हैं कि ताकत नहीं है शव्वाल में 6 दिन के रोजे रखने की। वो बंदा जो पूरे एक महीना रमजान मुबारक के रोजे रख सकता है जबकि रमजान के महीने में मौसम भी गर्म था, दिन और लंबा था,
सव्वाल के महीने में मौसम उतना गर्म नहीं है, दिन उतना लंबा नहीं नहीं रख सकता, रख सकता है अगर ईमान है, अगर खौफ इलाही है, अगर रब के नजदीक वो करीबी बनना चाहता है। इंसान के लिए कोई मुश्किल नहीं मेरे भाइयों साहब। देखिए सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन निहत्थे होकर के इस्लाम की सरबलंदी के लिए जंग किया करते थे, घरों में खाने का नहीं होता था, है कि नहीं? वो क्या चाहते थे? उन्हें आखिरत, आखिरत में कामयाबी चाहिए। इसलिए लिहाजा मेरे भाइयों साथियों, हमें और आपको चाहिए जिन्होंने अब तक सव्वाल का रोजा नहीं रखा है, उनसे मेरी गुजारिश है कि सव्वाल के 6 रोजे रखो, इससे पूरे 1 साल रोजा रखने के बराबर सवाब मिल जाएगा। लेकिन अगर किसी शख्स के किसी शरई उज्र की वजह से रमजान के रोजे छूटे हुए हैं, तो पहले वो रमजान के रोजे पूरे करेगा, बाद में सव्वाल के रोजे रखेगा। मेरे भाई और साथियों, इंसान होने की वजह से चाहे रमजान का महीना हो या गैर रमजान का महीना हो, मोमिनों से भी गुनाह के काम हो जाते हैं, मुसलमानों से भी गुनाह के काम हो जाते हैं, अल्लाह से डरने वालों से भी गुनाह के काम हो जाते हैं। कोशिश ये होनी चाहिए, हर मुमकिन कोशिश ये होनी चाहिए, दुनिया में भी नुकसान ना बर्दाश्त करे, लेकिन दुनियावी नुकसान बर्दाश्त कर लेना पसंद कर ले दीनी नुकसान के बनिस्बत, उखरवी नुकसान के बनिस्बत, मरने के बाद वाली अबदी जिंदगी के नुकसान के बनिस्बत दीनी नुकसान बर्दाश्त करना गवारा कर ले मेरे भाइयों से। दीनी नुकसान ये हलाकत और बर्बादी का सबब है, दुनियावी नुकसान ये हलाकत और बर्बादी का सबब नहीं बन सकता। लेकिन अगर दीनी नुकसान है मेरे भाइयों साथियों, ईमानी नुकसान है मेरे भाइयों साथियों, तो रोज़े क़ियामत ये हलाकत और बर्बादी का सबब बन सकता है यकीनी तौर। तो इंसान होने की वजह से लाख लब का डर पैदा करें, लेकिन उतना डर हमारे दिलों में नहीं आ पाता है जितना लब का डर होना चाहिए। लेकिन अल्लाह ताला गफूर रहीम है, अल्लाह ताला क्या है गफूर। अगर किसी आदमी से कोई गुनाह, पहली बात तो जानबूझकर गुनाह नहीं करना चाहिए, और जब इल्म हो जाए कि ये काम गुनाह का है तो उसे हमें छोड़ देना चाहिए, चाहे उस गुनाह के छोड़ने में हमें पूरी दौलत छोड़नी पड़े या कोई दुनियावी नुकसान उठाना पड़े। इसकी जिंदा मिसाल आप लोग देखें मेरे भाइयों, जब अल्लाह के रसूल अकरम ससम की तरफ से रब्बुल जलाल की इजाजत से मक्का के मुसलमानों को हिजरत का हुक्म दिया गया कि मक्का छोड़ के कहाँ चले जाओ, मदीना चले जाओ, तो वो अपनी औलाद और जायदाद की मोहब्बत में हिजरत करने से रुक गए, हैं? रुक गए। क्या किया? रब के हुक्म की फरमा बरदारी करते हुए दौलत भी छोड़ दी, बिल्डिंगें भी छोड़ दी, औलाद भी छोड़ दिया। छोड़ा कि नहीं छोड़ा? उससे कठिन तो कोई चीज नहीं। चुनाचे जब हमें यह इल्म हो जाए कि हमारे अंदर ये चीज है जो गुनाह और कयामत के दिन शर्मिंदगी का सबब बनेगा, हमें उस गुनाह को फौरन छोड़ देना चाहिए। यही ईमान का तकाजा, यही इस्लाम की चाहत है। इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता, ईमान इस बात की इजाजत नहीं देता कि जानने के बावजूद भी इंसान गुनाह पर बरकरार रहे, अनजाने में या जानबूझ में अगर गुनाह हो जाए तो उस गुनाह को छोड़ देना चाहिए। और उसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, वल्लदीना इदा फअलू फाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह फस्तग़फिरू लिज़ुनूबिहिम वमन यग़फिरु ज़ुनूबा इल्लल्लाह वलम युसिर्रू अला मा फअलू वहुम यअलमून। अल्लाह ताला ने मोमिनों की सिफत बतलाई है, पहचान बतलाई है, मोमिनों की हालत बतलाई है कि जो वो लोग जिनसे कोई गुनाह का काम हो जाता है, उनसे कोई गलती सरजद हो जाती है, कोई फहस काम हो जाता है, औ ज़लमू अन्फुसहुम या रब के हुक्म की नाफरमानी करके
रब की मासियत करके, रब के जनाब में गुनाह करके अपने ऊपर जुल्म कर लेते, इसमें कोई शक नहीं है कि अपनी उंगली चाकू से काटो ये भी जुल्म है, और गुनाह करो ये भी अपने ऊपर जुल्म है। ये किसके ऊपर? अपने ऊपर भी जुल्म हो सकता है और दूसरों के ऊपर भी इस गुनाह का असर पड़ सकता है। तो वो लोग जिनसे कोई फहश काम, गलत काम हो जाता है या अपने ऊपर जुल्म कर बैठते हैं किसी गुनाह को करके, तो फौरन ज़िक्रुल्लाह, अल्लाह को याद करते हैं। क्या करते हैं? अल्लाह को याद करते हैं। फस्तग़फिरू लिज़ुनूबिहिम, और अपने गुनाहों से इस्तग़फार करते हैं, अपने गुनाहों से मुआफी मांगते हैं। और मुआफी का मतलब बम्बई वाला ये नहीं, बम्बई में कोई गलती हो जाए ना तो ऐसा ऐसा करते हैं। मुआफी का मतलब है सबसे पहले उस गुनाह को छोड़ देना और फिर अल्लाह ताला से आपको दरगुजर मांगना। हम अल्लाह ताला से माफी भी मांग रहे हैं, अल्लाह तो बख्श दे, इस धोखे में कि अल्लाह हर तरह का गुनाह बख्शता रहेगा, बख्श सकता, अल्लाह पर किसी का इख्तियार नहीं, अल्लाह जिसको चाहे जब चाहे बख्श सकता है, लेकिन गुनाह भी करते रहे। उसकी मिसाल यूं समझिए, अल्लाह की मिसाल नहीं दी जा सकती, समझाने के लिए बात कही जाती है कि आप मुझे गाली भी देते रहे और मुझसे माफी भी मांगते रहे, मैं माफ करने वाला रहूंगा। आप मुझे गाली भी मेरे सामने देते रहे और मुझसे मौलाना माफ कर दीजिए, फिर दो गाली दे मौलाना माफ कर दीजिए, फिर तीन गाली दे मौलाना माफ कर दीजिए, समझाने के लिए बात कही जा रही है मेरे भाई साहब। माफी का मतलब इस गुनाह को छोड़ देना और उसके बाद अल्लाह ताला से माफी मांगना। गुनाह तो इंसान बरकरार है या मुआफी मांगता है, तौबा करता है, और साथ ही साथ उसके दिल में ये नियत है कि अभी तो माफी मांग रहा हूं लेकिन बाद में ही गुनाह फिर करूंगा, तो माफी नहीं है वो तौबा, फस्तग़फिरुल्लाह। तो अगर मोमिनों से कोई गुनाह का काम हो जाता है, कोई गलती का काम हो जाता है, कोई अपने ऊपर जुल्म कर बैठते हैं, तो फौरन अल्लाह को याद करते हैं और अपने गुनाहों से बख्शिश और इस्तग़फ़ार और माफ़ी मांगते हैं। और मैं यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्लल्लाह, और अल्लाह के अलावा कोई गुनाहों को माफ़ करने वाला नहीं, अल्लाह के अलावा कोई गुनाहों को माफ़ करने वाला नहीं। तो गलती हो जाने पर क्या करते हैं? अल्लाह को याद करते हैं और अपने गुनाहों से माफ़ी मांगते हैं। वलम यस्तिरु अला मा फ़अलू वहुम यअलमून, जानबूझकर उस गुनाह पर बरकरार नहीं रहते हैं, जानबूझ पर उस गलती में, उस गंदगी में लतपत नहीं रहते, उस गुनाह पर, उस गलती पर बरकरार नहीं रहते हैं, अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करते हैं। वलम युसिरु अला मा फ़अलू वहुम यअलमून, जानबूझ कर उस गुनाह पर बरकरार नहीं रहते हैं। अगर जानबूझ कर उस गुनाह पर बरकरार हैं तो गोया ना उन्होंने अल्लाह को याद किया सच्चे तरीके से, न सही तरीके से अल्लाह से इस्तग़फ़ार किया। أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين। मेरे भाई और साथियों, अल्लाह ताला आगे कहता है यही वो लोग हैं। कौन लोग? कि जब उनसे कोई फहश काम हो जाता है, अपने ऊपर गुनाह करके कोई जुल्म कर लेते हैं, वो अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करते हैं और अपनी गलती पर जानबूझकर बरकरार नहीं रहते, छोड़ देते हैं। यही वो लोग हैं जिनके लिए अल्लाह के यहाँ बदला है, उनके रब की तरफ से बदला है बख्शिश का, मगफरत का, अल्लाह उन्हें माफ कर देगा, अल्लाह उन्हें बख्श देगा। वह जन्नत तजरी मिन तहतिहा अलअन्हार, और ऐसे बागात हैं जिसके नीचे नहरें जारी हैं, उन्हें जन्नत मिलेगी, उन्हें जन्नत मिलेगी, और ऐसी जन्नत जिसके नीचे, ऐसे बागात जिसके नीचे नहरें जारी हैं। वनेमा अजरुल आमिलीन, और अमल करने वालों का बदला क्या ही बेहतरीन है, अमल करने वालों का बदला अजर सवाब क्या ही बेहतरीन है। लिहाजा मेरे भाइयों साथियों, जब भी हमसे कोई कोताही हो जाए, कोई गलती हो जाए, तो हम अल्लाह को याद करें, उससे इस्तग़फ़ार करें और उस गुनाह पर बरकरार ना रहें। और अगर हमने अल्लाह को याद ना किया, इस्तग़फ़ार न किया और गुनाह पर बरकरार रहे, तो मेरे भाइयों, हम जन्नत जैसे अजीम तरीन नेमत से
महरूम किए जा सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे और हमें अपने गुनाहों से इस्तग़फ़ार करने की तौफीक अता फरमाए, हमें अपने गुनाह छोड़ने की तौफीक। आमीन वसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला नबीना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई सवाल?